चलो बच्चों तो कलेक्शन करते हैं। सबसे पहले वाह ट्रैक्टर को चला के देखते हैं। चलो ट्रन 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 ट्रन। वाह ट्रैक्टर चल रहा है बहुत ही सुंदर। उसको यहीं पे रखते हैं, देखते हैं आगे क्या मिलता है। वाह ऑटो रिक्शा, अरे इसको चला के देखते हैं। वाह ये भी जा रहा है, बहुत ही अच्छा चल रहा है ये भी। देखो कितना सुंदर ऑटो रिक्शा है। वाह चलो आगे देखते हैं। वाह टांगा गाड़ी, अरे वाह इसको चला के देखते हैं लंबा। वाह ये भी चल रहा है। वाह इसको ऊपर करके चलाते हैं। वाह देखो कितना सुंदर चला है। चलो आगे चलते हैं, क्या मिलता है। वाह टॉय ट्रेन, अरे इसका मुंह इधर है। चलो इसको पीछे चलाते हैं। वाह देखो टॉय ट्रेन कितना सुंदर जा रहा है पीछे। वाह गया आगे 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 आगे। और वाह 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 वाह। अब आगे देखते हैं आगे क्या मिलता है। वाह मिलिट्री कार, वाह ये इसकी मिसाइल है ऊपर। इसको यहाँ से छोड़ते हैं। चलो इसको चला के देखते हैं। वाह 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 कितनी सुंदर मिलिट्री कार। वाह देखो बच्चों, वाह देखो कितना सुंदर लग रहा है। वाह वाह बस रोक दो यहीं पे।